Hello and welcome back to my channel, guys. So today onwards, I'm launching a series for law. So I would not be going in detail, but would be trying to summarize so that it may help you in revising things for upcoming June attempt, that is June 2020. In this series, basically I'm covering CA final and CMA final, both law. Okay. For intermediate, there would be another series coming soon. So today I would be starting with the topic companies incorporated outside India. Okay. So without wasting any time, let's come to the main point. Which are the companies incorporated outside India? You know better than me. You have already learned. Okay. अपन सिर्फ revision पे ध्यान देंगे. ऐसी कंपनीज जो बाहर इनकॉर्पोरेटेड है पर फिर भी उनको इंडियन कंपनीज एक्ट के कुछ प्रोविजंस को कुछ सेक्शंस को कंप्लाई करना पड़ता है. दिस सेक्शन दिस चैप्टर इज बेस्ड फॉर दोस कंपनीज. सो बिफोर वी स्टार्ट दिस चैप्टर वी हैव टू लर्न सर्टन सेक्शंस. सी आई वुड बी गिविंग यू ओनली इंपॉर्टेंट सेक्शंस. यू डोंट हैव टू लर्न ईच एंड एवरी सेक्शन. सो दीज आर सर्टन सेक्शंस विच यू हैव टू लर्न फॉर कंपनीज इनकॉर्पोरेटेड आउटसाइड इंडिया. एंड माइंड यू गाइस, दिस टॉपिक कंसिस्ट ऑफ 4 to 5 मार्क्स. मैं सबसे पहले आपको वो टॉपिक करवाऊंगा जो बहुत ईजी है और स्कोरिंग है. So for companies incorporated outside India, we have to consider these sections. Section 2, subsection 42, in which we would be going through definition of foreign company. Section 380, scrape. Scrape is a mnemonic, which I would be telling you later. Section 386, POB, place of business, include share transfer and share registered office. Section 379, deemed to be incorporated in India. Section 381, accounts. 382, two disclosures. There are two disclosures which are to be made by foreign companies, which we would be learning in section 382. Section 383, service of documents. 384, charges. 387, contents of prospectus. 389, registration of prospectus. 390, IDR. 392, penalties. And after all these things, we have to remember four forms which are relevant for this chapter. FC1, FC2, FC3 and FC4. ठीक है? तो first let us start with section 2, subsection 42. So 242 defines a foreign company. Which is a foreign company? ठीक है? Definition of a foreign company. So you can just pause the video and just write these notes if you want. Okay? So how to remember it? Remember it. Companies incorporated outside India. ठीक है? Having a place of business, POB, having a place of business in India itself, agent, physical or electronic mode. ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक मोड में जो मेन सर्वर है वो इंडिया में है या नहीं उससे मतलब नहीं है हमको. ठीक है, ये बहुत बार, ये चीज बहुत बार एमसीक्यू में पूछी जाती है. ठीक है, ये एमसीक्यू का पार्ट बनता है. सो आपको ये चीजें इसलिए याद रखनी है. एंड कंडक्ट्स एनी बिजनेस एक्टिविटी इन इंडिया. अब हम लोग, मैं आपको साथ साथ बताते भी चाहूंगा कि कहां पे एमसीक्यू इंपॉर्टेंट है, कहां पे थ्योरी इंपॉर्टेंट है. लाइक ये पूरा एक क्वेश्चन एमसीक्यू का पार्ट बन सकता है. लाइक एग्जाम में हो सकता है ये एंड की जगह और लिख दे, बट आपको क्लिक नहीं हो रहा है तो आप ये आंसर को टिक करके आ जाओगे. बट यहाँ पे लॉ में एंड दिया हुआ है. सो What is the proper provision? Having place of business in India, ठीक है, by itself, through agent, through physical or electronic mode, whether main server is in India or not, and conducts any business activity in India. Business activity भी होनी चाहिए इंडिया में तो ही. ठीक है, अब मैं बोलूंगा सबसे पहले आप लोग सेक्शन 2 सबसेक्शन 42 को एक बार अपनी बुक से रिवाइज कर लो, फिर अपन सेक्शन 379 पे मूव ऑन करेंगे, विच इज डीम टू बी इनकॉर्पोरेटेड इन इंडिया. कब एक फॉरेन कंपनी को हम डीम टू बी इनकॉर्पोरेटेड इन इंडिया मानेंगे. सो जल्दी से इसको रिवाइज कर लो. ओके, सो गाइस मूविंग फॉरवर्ड, नाउ वी आर कमिंग टू सेक्शन 379. नाउ व्हाट डज 379 टेल्स इज When a foreign company has 50% or more of paid up share capital, जब किसी foreign company का जो paid up share capital है उसमें 50% or more जो share होता है वो Indian citizen का है या फिर
Indian citizen or body incorporated in India, ठीक है, whether singly or in aggregate, ठीक है, मतलब यहाँ पे समझो अगर इंडियन तीन कंपनीज है A, B, C, ठीक है, अगर इन तीन इसके 25% है, इसका 10% है और इसका 15% है, तो जब हम ये देख रहे हैं कि इन तीनों का टोटल 50% हो रहा है, इसका मतलब ये कंपनी डीम्ड टू बी इनकॉर्पोरेटेड इन इंडिया मानी जाएगी, ठीक है, हमें सिर्फ एक से मतलब नहीं है, तीनों से मतलब है। हाँ, अगर एक में एक के पास ही 50% है तो फिर मतलब ही नहीं है, ठीक है, मतलब फिर तो अपन को बाकी दोनों को देखने की भी जरूरत नहीं है, ठीक है, तो अगर मेरा 50% के ऊपर जा रहा है तो इट वुड बी कंसिडर्ड एज कंपनी डीम्ड टू बी इनकॉर्पोरेटेड इन इंडिया। नाउ अब क्या कंपनी को क्या करना पड़ेगा, कंपनी को कंप्लाई करने पड़ेंगे प्रोविजंस ऑफ चैप्टर 22। बेटा बेसिकली चैप्टर 22 जो है वो प्रोविजंस बताता है, वो चीजें बताता है जो भी कंपनीज बाहर इनकॉर्पोरेटेड है, मतलब फॉरेन कंपनीज को चीजें बताता है कि आपको क्या क्या करना है, ठीक है, तो चैप्टर 22 में वो सब चीजें आती हैं। नेक्स्ट द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज यहाँ पे पेड अप शेयर कैपिटल का मतलब क्या है, यहाँ पे पेड अप शेयर कैपिटल का मतलब है इक्विटी शेयर कैपिटल प्लस प्रेफरेंस शेयर कैपिटल, इंपॉर्टेंट equity plus preference, so that's it for section 379, 379 में ज़्यादा कुछ है नहीं याद करने के लिए, simple सी चीज़ है यार, boss, अगर Indian citizen है या कोई Indian company है 50% के ऊपर का share, 50% या 50% के ऊपर share अगर वो किसी foreign company में लगा के बैठी हुई है तो वो जो वो foreign company होगी वो deemed to be incorporated in India मानी जाएगी, ठीक है, नोट करना है नोट कर लो, एक बार ये प्रोविजन अपनी बुक से भी पढ़ते जाओ तो आपको अच्छे से रिवाइज होते जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट वी विल बी मूविंग ऑन टू अनदर सेक्शन, सो टिल नाउ वी हैव फिनिश्ड सेक्शन 2 सबसेक्शन 42 दैट इज डेफिनेशन ऑफ फॉरेन कंपनीज, सेक्शन 379 डीम टू बी इनकॉर्पोरेटेड इन इंडिया, नाउ वी आर कमिंग टू सेक्शन 380। नाउ व्हाट डज सेक्शन 380 सेज, डॉक्यूमेंट्स टू बी फाइल्ड फॉर फॉरेन कंपनी, किसी भी फॉरेन कंपनी को इंडिया में एस्टेब्लिशमेंट स्टार्ट करने से पहले, कुछ भी काम स्टार्ट करने से पहले कुछ डॉक्यूमेंट सबमिट करने पड़ते हैं, तो वो कौन से डॉक्यूमेंट्स होते हैं, इन डॉक्यूमेंट्स के लिए मैंने आपको एक निमोनिक बताया है, स्क्रेप बोले तो कचरा, ठीक है, आपको कचरा भरना है सब, ठीक है, अब अपनी कंपनी से जितने भी पेपर कागजात होते हैं सब कचरा है, ठीक है, ठीक है, तो 380 को कैसे याद रखेंगे अपन, स्क्रेप SCRAPE, ओके, टोटल इन ऑल 6 पॉइंट्स, फर्स्ट पॉइंट इज S, स्क्रेप का फर्स्ट पॉइंट है S, सो व्हाट डज S मीन फॉर, S इज लिस्ट ऑफ डायरेक्टर्स एंड सेक्रेटरी, ठीक है, आपको अपनी कंपनी के जितने भी डायरेक्टर्स और सेक्रेटरी है उनकी लिस्ट देनी है, किसको देनी है वो मैं बताऊंगा। नेक्स्ट है C, सर्टिफाइड कॉपीज ऑफ MOA AOA चार्टर स्टैच्यूज, ठीक है, मतलब कि मऊआ अउआ चार्टर स्टैच्यूज, MOA मेमोरेंडम, AOA आर्टिकल्स, चार्टर एंड स्टैट्यूज, ठीक है, उसके बाद अपन आ रहे हैं स्क्रेप में, फिर अपन आते हैं आर पे, फुल एड्रेस ऑफ रजिस्टर्ड ऑफिस, आपकी जो रजिस्टर्ड ऑफिस है उसकी फुल एड्रेस बतानी है आपको, ठीक है, आर, फिर ए, डिटेल्स ऑफ ऑथराइज्ड पर्संस, ए फॉर ऑथराइज्ड पर्संस, जितने भी आपकी कंपनी के ऑथराइज्ड पर्संस हैं उनकी एक लिस्ट देनी है आपको। पी, एड्रेस ऑफ प्लेस ऑफ बिजनेस इन इंडिया, पीओबी इन इंडिया, इंडिया में आप कहां पे काम कर रहे हो आपको वो जगह बतानी है। ई, ई फॉर एलिजिबिलिटी ऑफ डायरेक्टर्स, ठीक है, क्या आपके डायरेक्टर्स एलिजिबल है टू एक्ट एज डायरेक्टर्स ऑफ द कंपनी, तो वो आपको बताना पड़ता है, ठीक है, तो एक निमोनिक जो अपन ने बना लिया था वो है एस सी आर ए पी ई, प्लीज आप इसको नोट डाउन कर लो वीडियो पॉज करके। नेक्स्ट थिंग इज ये जितने भी डॉक्यूमेंट्स है इसका क्या करना है, अचार बनाना है, नहीं, ये डॉक्यूमेंट्स को कहां भेजना है, आरओसी, कौन सी आरओसी, जैसा भी अपन को सबको पता है कि आरओसी डिफरेंट होती है, ठीक है, हर जोन के डिफरेंट आरओसीज होती है, बट जितनी भी फॉरेन कंपनीज होगी उनकी आरओसी न्यू दिल्ली मानी जाएगी, उनको अपने सारे डॉक्यूमेंट्स न्यू दिल्ली भेजने हैं, तो स्क्रैप जो होंगे विद इन 30 डेज FC1 फॉर्म नंबर FC1 में प्लस जितनी भी प्रिस्क्राइब फीस है वो प्लस आरबीआई की अप्रूवल कॉपी के साथ आप आरओसी न्यू दिल्ली में जमा करवाओगे, ठीक है, तो अपन ने यहाँ पे क्या क्या सेक्शन सीख लिया, सेक्शन 380 अपन ने सीख लिया और फॉर्म FC1 भी हो गया।
फॉर्म FC2 भी हो रहा है. फॉर्म FC2 मतलब इन डॉक्यूमेंट्स में, मतलब स्क्रैप डॉक्यूमेंट्स पे कुछ भी ऑल्टरनेशन करना है, कुछ भी चेंजेस करने हैं, तो उसके लिए अपन यूज करेंगे फॉर्म FC2. सो अब आपको सेक्शन 380 याद हो जाना चाहिए, फॉर्म FC1 याद हो जाना चाहिए और फॉर्म FC2 याद हो जाना चाहिए. प्लस आपको सारे डॉक्यूमेंट्स याद हो जाने चाहिए कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स हैं जो एक फॉरेन कंपनी को सबमिट करने होते हैं. ठीक है, इसके साथ साथ आप एक बार अपनी बुक के सारे प्रोविजंस को ऑलमोस्ट वन पेज के आसपास दिया होगा, प्लीज इसको भी एक बार पढ़ लो. ठीक है, तो आपकी अच्छे से रिविजन हो जाएगी. अभी अपन नेक्स्ट सेक्शन पे मूव ऑन करते हैं. एक छोटा सा सेक्शन है सेक्शन 386. सेक्शन 386 क्या बोलता है, प्लेस ऑफ बिजनेस. प्लेस ऑफ बिजनेस जो है ना वो दो चीज इंक्लूड करता है, शेयर ट्रांसफर ऑफिस और शेयर रजिस्ट्रेशन ऑफिस. इसमें से MCQ बहुत बार आता है. ठीक है, तो दो जगह अपन को याद रखनी है, शेयर ट्रांसफर ऑफिस और शेयर रजिस्ट्रेशन ऑफिस. एक एग्जांपल बताऊं तो एक कंपनी है जिसकी शेयर ट्रांसफर ऑफिस मुंबई में है. ठीक है, एक फॉरेन कंपनी शेयर ट्रांसफर ऑफिस मुंबई में है, तो वेदर इट इज अ फॉरेन कंपनी और नॉट, ठीक है, अब आपको ये बताना है. आप कैसे बताओगे, आप सबसे पहले सेक्शन 2 सबसेक्शन 42 बोलोगे. ठीक है, उसमें ये बताओगे कि क्या वो बिजनेस इंडिया में कंडक्ट कर रही है कि नहीं कर रही है. ठीक है, आप पहले ये चीज बताओगे, फिर आप सेक्शन 386 का रेफरेंस दोगे कि प्लेस ऑफ बिजनेस, अब बिजनेस इंडिया में कर रही है कि नहीं कर रही, पर बिजनेस क्या, तो 386 का रेफरेंस है कि बताओगे कि 386 ये बोलता है कि अगर किसी कंपनी का शेयर ट्रांसफर या शेयर रजिस्ट्रेशन ऑफिस इंडिया में है तो वो फॉरेन कंपनी होगी. ठीक है, अच्छा एक और एग्जांपल, इंडियन सिटीजंस है जिनकी कंपनी सिंगापुर में है. ठीक है, इंडियन सिटीजंस ऑपरेटिंग अ कंपनी इन सिंगापुर, वेदर इट इज अ फॉरेन कंपनी और नॉट. ठीक है, ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है, या मैं क्वेश्चन को थोड़ा ध्यान से सुनना. इंडियन सिटीजंस ऑपरेटिंग अ कंपनी इन सिंगापुर, सो वेदर इट इज अ फॉरेन कंपनी और नॉट, अपन इंडिया के परस्पेक्टिव से बात कर रहे हैं. ठीक है, नहीं, वो नहीं होगी फॉरेन कंपनी. ठीक है, क्यों, क्यों नहीं होगी वो फॉरेन कंपनी, नहीं होगी, क्यों नहीं होगी, क्योंकि वो इंडिया में बिजनेस कंडक्ट नहीं कर रही है. ठीक है, याद रखना अपन इंडियन पॉइंट ऑफ व्यू से सोच रहे हैं, कंपनी सेक्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से सोच रहे हैं, वो फॉरेन कंपनी नहीं होगी क्योंकि वो इंडिया में बिजनेस ऑपरेट नहीं कर रही है. मेरा जो पहला एग्जांपल था कि एक कंपनी है उसकी शेयर ट्रांसफर ऑफिस है मुंबई में, तो वहां पे हाँ ये फॉरेन कंपनी होगी क्योंकि सेक्शन 386 क्लियरली बोलता है दैट प्लेस ऑफ बिजनेस इंक्लूड शेयर ट्रांसफर ऑफिस एंड शेयर रजिस्ट्रेशन ऑफिस, ये दोनों चीजें इंक्लूड होती है. ठीक है, तो आप इसका आंसर कैसे फ्रेम करोगे, सेक्शन 242 समझाओगे, सेक्शन 2 सबसेक्शन 42 समझाओगे, उसके बाद सेक्शन 386 का रेफरेंस दोगे और आप कंक्लूड कर दोगे. ओके, कमिंग टू सेक्शन 381. सो व्हाट डस 381 टेल्स, 381 ये बोलता है अकाउंट्स ऑफ फॉरेन कंपनी, फॉरेन कंपनी के अकाउंट से क्या करना है, यही है 381. तो 381 में सिर्फ कुल मिला के 3-4 पॉइंट्स है, बस इसको याद करना है उनको. फर्स्ट पॉइंट क्या बोलता है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स ऑफ इंडियन बिजनेस वुड बी प्रिपेयर्ड एज पर शेड्यूल 3. बच्चे को पता है, ठीक है, कि भैया इंडियन कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो है वो शेड्यूल 3 के हिसाब से बनेंगे. सेकेंड, जितने भी अदर डॉक्यूमेंट्स हैं एज पर अकाउंट्स, तो आपको पता है इंडियन कंपनी सेक्ट में और भी चीजें हैं जो बताई जाती है कि आपको मेंटेन करनी है, सो यू हैव टू मेंटेन ऑल ऑफ दैट अकाउंट्स. ठीक है, प्लस सीएफएसटी मतलब कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स भी आपको बनाने हैं. अब इन सब का क्या क्या है, ये सब आपको आरओसी को देना है. किसको देना है, किसको देना है, आपको आरओसी को देना है. ठीक है, अब किसके पास पावर है, सीजी के पास पावर है एग्जेम्पशन ग्रांट करने की. किस चीज की एग्जेम्पशन, अकाउंट्स की, इन सब चीजों की एग्जेम्पशन कौन दे सकता है फॉरेन कंपनी को, सीजी दे सकता है. ठीक है, सीजी कौन, सेंट्रल गवर्नमेंट. अगर ऊपर के, अब क्योंकि फॉरेन कंपनी है, अगर ऊपर के डॉक्यूमेंट्स, अब इफ अबव डॉक्यूमेंट्स आर नॉट इन इंग्लिश लैंग्वेज, इफ अबव डॉक्यूमेंट्स आर नॉट इन इंग्लिश लैंग्वेज, देन यू हैव टू गिव अ सर्टिफाइड ट्रांसलेटेड कॉपी, यू हैव टू गिव अ सर्टिफाइड ट्रांसलेटेड कॉपीज ऑफ ऑल दोज डॉक्यूमेंट्स टू ROC. ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट, एवरी कंपनी हैज टू गिव टू ROC लिस्ट ऑफ प्लेस ऑफ बिजनेस, कि आप इंडिया में या बाहर कहां कहां बिजनेस कंडक्ट कर रहे हो, आपको उस सब की इंफॉर्मेशन देनी है. किसको देनी है, ROC को देनी है. किसको, ROC को, कौन से फॉर्म में, FC3 में. FC3 में आपको ये सब इंफॉर्मेशन देनी है. ठीक है, उसके बाद एवरी फॉरेन कंपनी अलॉन्ग विथ फाइनेंशियल स्टेटमेंट
आरओसी को जब आप फाइनेंशियल स्टेटमेंट दोगे ना जितने भी फॉरेन कंपनी से, व्हेनेवर यू आर गिविंग ऑल द फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स टू द आरओसी, यू हैव टू गिव थ्री मोर स्टेटमेंट्स टू द आरओसी. व्हाट आर दोस थ्री स्टेटमेंट्स? इट इज आरपीटी. आरपीटी बोले तो रिलेटेड पार्टी ट्रांजेक्शन. रिलेटेड पार्टी ट्रांजेक्शन जितने भी है यू हैव टू टेल अबाउट दिस टू आरओसी. नेक्स्ट इज रीपेनिट्रेशन ऑफ प्रॉफिट. रीपेनिट्रेशन ऑफ प्रॉफिट मतलब इंडिया में कमाया वो प्रॉफिट ले गए, कहां ले गए? बाहर, जैसे चाइना करता है, ठीक है, जैसे यूएस करता है, वैसे यहाँ पे कमाया बट अब इंडिया बाहर ले गए, ठीक है. तो रीपेनिट्रेशन ऑफ प्रॉफिट्स की आपको एक स्टेटमेंट बनानी है. ट्रांसफर ऑफ फंड्स यहाँ से वहां, वहां के यहाँ, ठीक है, जितने भी फंड्स की आप ट्रांसफर कर रहे हो उसकी एक स्टेटमेंट बनानी है. यू हैव टू प्रिपेयर अ स्टेटमेंट ऑफ ऑल ऑफ दैट एंड दीज थ्री स्टेटमेंट्स आर बीइंग गिवन टू आरओसी. ये तीनों स्टेटमेंट आपको किसको देनी है? आरओसी को. आरओसी को कब देनी है? आरओसी को 6 महीने के अंदर देनी है. कब देनी है? 6 महीने के अंदर. 6 months यू हैव टू गिव विदिन 6 months. नाउ कब से 6 months? 6 months फ्रॉम द एंड ऑफ द फाइनेंशियल ईयर. 6 months फ्रॉम द एंड ऑफ फाइनेंशियल ईयर. 6 months फ्रॉम द एंड ऑफ फाइनेंशियल ईयर आपको ये वाली सारे 6 months फ्रॉम द एंड ऑफ द फाइनेंशियल ईयर आपको ये सारी चीजें आरओसी को पहुंचानी है, ठीक है. तो अपना सेक्शन 381 भी हो गया. सेक्शन 381 में अपन ने अकाउंट्स के अलावा एक और चीज सीखी एक्स्ट्रा, वो क्या थी? वो थी FC3. FC3 भी अपन ने एक्स्ट्रा सीखी है. FC3 इज लिस्ट ऑफ प्लेस ऑफ बिजनेस फॉर्म, ठीक है. तो अपना फॉर्म FC1 हो गया, रजिस्ट्रेशन FC2 हो गया, ऑल्टरेशन FC3 हो गया, अपना लिस्ट ऑफ प्लेस ऑफ बिजनेस, ठीक है. चलो फटाफट इसको नोट कर लो, फिर अपन आगे नेक्स्ट सेक्शन में मूव ऑन करते हैं. सो नाउ लेट्स स्टार्ट सेक्शन 382. सेक्शन 382 मैंने आपको पहले भी बताया था, कुछ भी याद नहीं रखना है, सिर्फ एक ही चीज याद रखनी है. 382 बोले तो टू डिस्क्लोजर्स. अब ये दो डिस्क्लोजर कौन से होते हैं जो कि एक फॉरेन कंपनी को देने होते हैं? नेम ऑफ कंपनी एंड कंट्री ऑफ इनकॉर्पोरेशन, ठीक है, कंपनी का नाम, ठीक है, और किस कंपनी में, किस कंट्री में ये कंपनी इनकॉर्पोरेट हुई है, उस कंट्री का नाम कहां पे दिखाना है? होर्डिंग, कंपनी के बाहर होर्डिंग लगती है ना, वहां दिखाना है बस. यू हैव टू शो दिस इन ऑल दी होर्डिंग्स, ठीक है. तो आपको सिर्फ इसी में यही चीज, फर्स्ट पॉइंट, फर्स्ट डिस्क्लोजर यही है, नेम ऑफ कंपनी एंड कंट्री ऑफ इनकॉर्पोरेशन exhibited outside every place of business in English and a local language, ठीक है. local language बोले तो उस सिटी की जहां पे प्लेस ऑफ बिजनेस है, जहां पे कंपनी बिजनेस कर रही है, वहां की लोकल लैंग्वेज में तो बताना है प्लस इंग्लिश में तो बताना ही है, ठीक है. तो इंग्लिश प्लस लोकल लैंग्वेज और आपके जितने भी लेटर हेड्स होते हैं, बिल्स, नोटिस, हर जगह आपको ये चीजें बतानी है, स्टेटेड इन लेटर्स, बिल्स, नोटिस इन इंग्लिश, सब कुछ इंग्लिश में, ठीक है. एक और चीज, फर्स्ट डिस्क्लोजर ये हो गया. नाउ व्हाट इज सेकंड डिस्क्लोजर? सेकंड डिस्क्लोजर इज लायबिलिटी ऑफ मेंबर्स. अगर कंपनी के मेंबर्स की जो लायबिलिटी है वो लिमिटेड है, इफ लायबिलिटी ऑफ मेंबर्स इज लिमिटेड, तो आपको इसका भी डिस्क्लोजर देना है. कहां देना है? स्टार बोले तो ये, ठीक है, कि कंपनी के सारे होर्डिंग्स, नोटिस, लेटर हेड्स, सब पे आपको ये बताना है कि कंपनी के मेंबर्स की जो लायबिलिटी है वो लिमिटेड है, ठीक है, स्टार मींस इन जगहों पे. और एक और चीज, ये सब चीजें प्लस प्रोस्पेक्टस, ठीक है, यहाँ पे प्रोस्पेक्टस नहीं था, यहाँ पे प्रोस्पेक्टस भी आ गया है, ठीक है. प्रोस्पेक्टस में भी आपको ये बताना है कि कंपनी के मेंबर्स की जो लायबिलिटी है वो लिमिटेड है. इंपॉर्टेंट पॉइंट टू बी नोटेड, फर्स्ट डिस्क्लोजर में प्रोस्पेक्टस नहीं है, सेकंड डिस्क्लोजर में प्रोस्पेक्टस भी है, ठीक है. तो आपको ये चीजें याद रखनी है. सो सेक्शन 382, दैट्स इट. मूविंग ऑन फर्दर, सेक्शन 383. सेक्शन 383 बोलता है सर्विस ऑफ डॉक्यूमेंट्स. आरओसी, गवर्नमेंट, किसी को भी अगर कुछ डॉक्यूमेंट सर्व करने होंगे तो वो लोग किसको करेंगे? ऑथराइज पर्सन को, ठीक है. ऑथराइज पर्सन आरओसी, जो फॉरेन कंपनी है, दैट विल बी टेलिंग हु आर द ऑथराइज पर्सन एज पर, यहाँ पे स्क्रैप में मैंने बताया था ना सेक्शन 380 में, तो वहां पे जो भी ऑथराइज पर्सन होंगे ना, जो आरओसी या गवर्नमेंट होगी ना, तो वो लोग कम्युनिकेट कैसे करेंगे? ऑथराइज पर्सन से कम्युनिकेट करेंगे. कैसे करेंगे? बाय पोस्ट और इलेक्ट्रॉनिक मोड, ठीक है. सेक्शन 383 में इतना सही था, ठीक है. मूविंग फर्दर, सेक्शन 384. सेक्शन 384 में कुछ चार्जेस बताता है जो फॉरेन कंपनी को फुलफिल करने होते हैं, ठीक है. सेक्शन 384 को बेटा आपको रटना पड़ेगा, रटना है रटो, कुछ भी करो बट रटो, ठीक है, याद कर लो. इसमें अपन को सिर्फ कुल मिलाकर 5 चीजें याद करनी है, ठीक है. सेक्शन 71 सबसे पहले इश्यू ऑफ डिबेंचर्स आपको आपके ऊपर एप्लीकेबल है. सेक्शन 92 एनुअल रिटर्न. एनुअल रिटर्न आपको भरनी पड़ती है FC4 में, फॉर्म नंबर FC4. आपका एक और फॉर्म क्लियर हो गया FC4.
60 days मतलब फाइनेंशियल ईयर एंड होने के 60 डेज के अंदर आपको फॉर्म FC-4 फिल करना है, ठीक है। सेक्शन 128 बुक्स ऑफ अकाउंट्स आपको फॉलो करना है, चैप्टर 6 रजिस्ट्रेशन ऑफ चार्जेस आप पे एप्लीकेबल होगा, चैप्टर 14 इंक्वायरी इंस्पेक्शन एंड इन्वेस्टिगेशन आप पे एप्लीकेबल होगा, ठीक है। यहाँ पे सेक्शन 135 भी है, ठीक है, आप पे वो भी एप्लीकेबल होगा, एक ही अमेंडमेंट है, ठीक है। तो अपन ने सब कुछ कर लिया, सेक्शन 383 भी हो गया, सेक्शन 384 भी हो गया। यहाँ पे आपको रटने के अलावा कोई ऑप्शन नहीं है, कोई शॉर्टकट तरीका नहीं है, सिंपल सी चीज है यार। अगर आप डिबेंचर इशू करोगे आपको फॉलो करना है, एनुअल रिटर्न आपको भरनी पड़ेगी क्योंकि बाकी सब कंपनीज भरती है वैसे, आपको भी FC-4 में 60 दिन के अंदर आपको भरना पड़ेगा। सेक्शन 128 बुआ, सेक्शन 128 क्या है, बुआ, बुआ किसकी, सबकी बुआ, किसकी बुआ, सबकी बुआ, क्या बुआ, बुक्स ऑफ अकाउंट्स बुआ, क्या, बुक्स ऑफ अकाउंट्स बुआ। चैप्टर 6 रजिस्ट्रेशन ऑफ चार्जेस आपको फॉलो करना है, चैप्टर 14 इंक्वायरी इंस्पेक्शन एंड इन्वेस्टिगेशन आप पे एप्लीकेबल होगा। तो अपने सेक्शन 383 हो गया, ठीक है, और आपका सेक्शन 384 हो गया, इसको नोट करना है, कर लो, वी विल प्रोसीड फर्दर। सो मूविंग फॉरवर्ड टू सेक्शन 387, सेक्शन 387 इज डेटिंग ऑफ प्रोस्पेक्टस, क्या डेटिंग, प्रोस्पेक्टस को डेट करने जाना है, हाँ यही तो करना है अपन को, यही तो काम बच गया है, फाइनल करेंगे, फाइनल नहीं पढ़ेंगे, यही सब काम करेंगे अपन, है ना, डेटिंग ऑफ प्रोस्पेक्टस ही करेंगे, कोई मिला नहीं अपन को तब डेट प्रोस्पेक्टस को डेट कर लेते हैं। तो प्रोस्पेक्टस को अगर अपन को डेट करना है, अगर अपन को प्रोस्पेक्टस को बनाना है तो कुछ चीजें याद रखनी पड़ेगी, वरना प्रोस्पेक्टस भी नहीं मानेगी, है ना। तो प्रोस्पेक्टस में आपको क्या क्या चीजें माननी है, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ कंपनी, ठीक है, प्रोस्पेक्टस में आपको बताना है, प्रोस्पेक्टस को आपको बताना है कि आप कब कॉन्स्टिट्यूट हुए थे, आप कब पैदा हुए थे, ठीक है, प्रोस्पेक्टस को बता, देखो ऐसे समझ लो प्रोस्पेक्टस लड़की है, डेटिंग ऑफ प्रोस्पेक्टस आप उसको डेट करने के लिए जा रहे हो, ठीक है। तो फर्स्ट पॉइंट क्या है, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ कंपनी, आप कब कॉन्स्टिट्यूट हुए थे, आप कब पैदा हुए थे, ठीक है। तो सबसे पहले आपको ये बताना है, ठीक है, उसके बाद आप क्या बताओगे, प्रोविजंस अंडर कंपनीज इनकॉर्पोरेटेड, ऐसे कौन से प्रोविजंस थे जिसमें आपका बर्थ हुआ, ठीक है, ऐसे कौन से हालात चल रहे थे जिसमें आपका बर्थ हुआ, प्रोविजंस अंडर कंपनी इज इनकॉर्पोरेटेड, एड्रेस ऑफ प्लेस इन इंडिया, वेयर यू आर करंटली सिचुएटेड इन इंडिया, अभी तुम्हारा घर क्या है, है ना, अभी आपको बताना पड़ेगा ना कि आपका अभी करंट घर कहाँ है, प्रोस्पेक्टस को आके रहना है वहां पे, ठीक है। उसके बाद डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन, ठीक है, आप किस डेट को इनकॉर्पोरेट हुए थे वो डेट बतानी है आपको, ठीक है। प्लेस ऑफ बिजनेस इन इंडिया, इंडिया में कहाँ पे रह रहे हो, अगर आप फॉरेनर हो, आप NRI हो, प्रोस्पेक्टस को देखने के लिए आए हो, तो आपको बताना पड़ेगा कि आप इंडिया में कहाँ पे रह रहे हो, ठीक है। तो प्लेस ऑफ बिजनेस इन इंडिया, अब आपको खाली ये पांच चीजें याद रखनी है, ठीक है। इन पांच चीजों को याद करने का एक मैं शॉर्टकट बता सकता हूँ छोटा सा, सब उसके पहले अपन ये चीज देख लेते हैं, ये तीन पॉइंट एप्लीकेबल नहीं है इफ प्रोस्पेक्टस इज इश्यूड आफ्टर 2 years ऑफ कमेंसमेंट ऑफ बिजनेस। आप इंडिया में कमेंसमेंट कहा, आप इंडिया में बिजनेस कमेंस कर चुके हो, उसके उस डेट के 2 साल बाद जाके आप प्रोस्पेक्टस इशू कर रहे हो, तो आपको इन तीन चीजों की जरूरत नहीं है प्रोस्पेक्टस में दिखाने की। फिर आप प्रोस्पेक्टस में खाली ये 2 चीजें दिखाओगे, बस इन 3 चीजों की जरूरत नहीं है। अब ये कैसे याद रखा जाए कि किन 3 चीजों की, तो एक कोर्स होता है CPA, अगर आप लोग को पता हो एक CPA करके कोर्स होता है, उसका एक निमोनिक बना सकते हो, कॉन्स्टिट्यूशन प्रोविजन एड्रेस, C फॉर कॉन्स्टिट्यूशन, P फॉर प्रोविजंस, A फॉर एड्रेस। तो यहाँ पे अगर मुझे इंडिया में 2 साल हो चुके हैं तो मैं CPA कर दूंगा, ठीक है, CPA कर दूंगा। तो इस तरीके से आपको सेक्शन 387 देखना है, एक बार 387 अपनी बुक से ही पढ़ लो, उसमें और भी चीजें हैं, एक बार उसको भी रिवाइज कर लो, ठीक है। मैं अगेन बोल रहा हूँ, इट्स अ रिविजन लेक्चर, आई एम नॉट गोइंग इनटू डिटेल, मैं आपको सिर्फ इंपॉर्टेंट चीजें, इंपॉर्टेंट सेक्शंस ही रिवाइज करवा रहा हूँ, दैट्स इट। एंड देन इट्स अपॉन यू कि आप जैसे जैसे मैं एक एक सेक्शन करवाते जा रहा हूँ ना, वैसे वैसे एक एक सेक्शन पे कुछ क्वेश्चन होंगे आपके पास, कुछ भी होंगे, वो रिवाइज करते जाओ, आपकी तैयारी एकदम परफेक्ट होगी, ठीक है। तो नोट करना है, नोट कर लो, फिर अपन नेक्स्ट सेशन में मूव ऑन करेंगे, ओके। तो कमिंग बैक टू सेक्शन 390 IDR, इंडियन डिपॉजिटरी रिसिप्ट। नाउ आप सबको पता ही होगा कि सेक्शन 390 IDR क्या है, इंडियन डिपॉजिटरी रिसिप्ट क्या होती है। IDR आर बेसिकली क्रिएटेड बाय इंडियन कंपनीज एंड दे ऑथराइज फॉरेन कंपनीज
टू इशू आइडिया, ठीक है, बनाते हैं हमें, बनाती है इंडियन कंपनी से, इशू फॉरेन कंपनीज करती है। तो उसके लिए कुछ रूल्स बताए हैं सेंट्रल गवर्नमेंट ने सेक्शन 390 में। उन्होंने बोला कि भैया कंपनीज इनकॉर्पोरेटेड आउटसाइड इंडिया वेदर और नॉट इट इज अ फॉरेन कंपनी, वो फॉरेन कंपनी है या नहीं है मुझे उससे मतलब नहीं है, अगर उस कंपनी की रजिस्टर ऑफिस है न्यू दिल्ली में और शेयर होल्डर्स वो इंडियन सिटीजन, अगर उसके जो शेयर होल्डर्स है उस कंपनी के इंडियन सिटीजन है तो ही आप आइडिया इशू कर सकते हो, ठीक है, और एज पर द रूल्स प्रिस्क्राइब बाय सेंट्रल गवर्नमेंट, ठीक है। उसके बाद एक और चीज बोली है कि अगर उस कंपनी के सारे शेयर होल्डर्स फॉरेनर्स है, ठीक है, उस कंपनी के सारे शेयर होल्डर्स फॉरेनर्स है, ठीक है, तो आप आइडिया इशू नहीं कर सकते। जैसा कि मैंने बोला आइडिया जो होता है एक डोमेस्टिक कंपनी बनाती है, ठीक है, तो इसका मतलब ये कि जो शेयर होल्डर्स है वो इंडियंस होने चाहिए, ठीक है, अगर आपके इंडियन शेयर होल्डर्स हैं तो ही आप आइडिया इशू कर सकते हो, नहीं तो आप आइडिया इशू नहीं कर सकते। सो दैट्स इट फॉर सेक्शन 390। टू मूविंग फॉरवर्ड टू सेक्शन 389, दैट इज रजिस्ट्रेशन ऑफ प्रोस्पेक्टस। रजिस्ट्रेशन ऑफ प्रोस्पेक्टस इज सिंपली दैट कि आपको प्रोस्पेक्टस जो है वो सर्टिफाई करवाना पड़ता है। वो सर्टिफाई कौन करता है? चेयरपर्सन ऑफ द कंपनी और उनके अलावा दो अदर डायरेक्टर्स, ठीक है, तो इन दोनों को, चेयरपर्सन को और डायरेक्टर्स, दो डायरेक्टर्स को सर्टिफाई करना है प्रोस्पेक्टस, ठीक है, तो ये आप रजिस्ट्रेशन के जा सकते हो। नेक्स्ट है सेक्शन 392, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सेक्शन, पेनल्टीज। पेनल्टीज बहुत सिंपल है इसकी, फॉरेन कंपनी के ऊपर पेनल्टी है 1,00,000 रुपए की, मैक्सिमम पेनल्टी 3,00,000 तक जा सकती है। कंटिन्यूइंग डिफॉल्ट हुआ तो 50,000 रुपीज पर डे, और कोई भी फॉरेन कंपनी का कोई भी ऑफिसर है तो मिनिमम 25,000, मैक्सिमम 5,00,000, और 6 months की इंप्रिजनमेंट और बोथ। बहुत बच्चों को पेनल्टीज याद करने में, लर्न करने में बहुत प्रॉब्लम होती है। आई वुड सजेस्ट आप सारे सेक्शंस की पेनल्टीज को कंपेयर करके याद करो कि यार इस सेक्शन में इतनी है तो इस सेक्शन में इतनी, ठीक है। अगर जब आप किसी भी चीज को कंपेयर करके याद करते हो ना, आपको कभी कंफ्यूजन नहीं होगा, प्लस आपको चीजें अच्छे से याद रहती है फॉर अ लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम। लाइक इफ यू आर लर्निंग लाइक दिस कि हाँ अभी मैं ये चैप्टर कर रहा हूँ, इस चैप्टर में सेक्शन 392 में पेनल्टीज आई, मैंने याद कर ली कि भाई फॉरेन कंपनी की पेनल्टी होती है मेरी 1,00,000 और मैक्सिमम होती है 4,00,000, और किसी भी ऑफिसर की पेनल्टी होती है मिनिमम 25,000 टू मैक्सिमम अपना 5,00,000 और 6 months की इंप्रिजनमेंट और बोथ। अगर आप ऐसे करके याद कर रहे हो, अब आप इसको रिवाइज ही नहीं कर रहे हो, अब आप नेक्स्ट चैप्टर पे मूव ऑन कर दिया अपन ने, वहां पे पेनल्टी आ गई, अपन ने वो याद करा, ठीक है, तो अब आप भूल जाओगे एग्जाम में जाके, पता चला इसकी पेनल्टी उधर लिख कर आ गए, उसकी पेनल्टी इधर लिख कर आ गए। बट अगर इफ यू लर्न लाइक दिस कि साइड में ये सेक्शन, साइड में एक और सेक्शन की पेनल्टी सीख ली, याद कर लिया ऐसा ऐसा ऐसा, सो ये हमें लॉन्ग टर्म तक याद रहेगा, ठीक है। तो फटाफट इसको आप नोट डाउन कर लो, फिर अपन मूव नेक्स्ट सेक्शन को मूव ऑन करते हैं, ठीक है। वन मोर थिंग गाइस, सेक्शन 389 में और भी इंपॉर्टेंट चीज है जो मैं आपको रेफर करूंगा कि आप एक बार अपनी बुक से वो लिस्ट पढ़ लो, कि जैसे वो लिस्ट क्या है कि एनी कंसेंट टू द इश्यू ऑफ द प्रोस्पेक्टस रिक्वायर्ड फ्रॉम एनी पर्सन एज एन एक्सपर्ट। आपको एक एक्सपर्ट की कंसेंट लेके उनका भी जो सर्टिफिकेट होगा वो आपको, यू हैव टू पुट दैट इन योर प्रोस्पेक्टस। अ कॉपी ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स फॉर अपॉइंटमेंट ऑफ मैनेजिंग डायरेक्टर, मैनेजर की जो अपॉइंटमेंट की जो अपॉइंटमेंट लेटर होता है वो आपको प्रोस्पेक्टस में बताना पड़ेगा। अ कॉपी ऑफ एनी अदर मटीरियल कॉन्ट्रैक्ट्स नॉट एंटर्ड इन द ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ बिजनेस बट एंटर्ड विद इन प्रीसीडिंग 2 years, पिछले 2 साल में आप ऐसे किसी बिजनेस में एंटर हुए हो जो नॉर्मल कोर्स में नहीं आता। लाइक अगर मेरा किसी लाइक मेरा ऑटोमोटिव सेक्टर का ट्रेड है, मैं कार में ट्रेड करता हूँ, पर एकदम से मैंने कोई ऐसा बिजनेस में हाथ डाला है कि वो रेडीमेड गारमेंट्स की तरफ जा रहे हैं, तो इट्स आउट ऑफ द नॉर्मल कोर्स ऑफ बिजनेस, तो मुझे ये सब चीजें बतानी पड़ेंगी, ठीक है। अ कॉपी ऑफ अंडर राइटिंग एग्रीमेंट, अगर कोई अंडर राइटिंग एग्रीमेंट मैंने साइन किया है तो उसकी भी कॉपी प्रोस्पेक्टस में आएगी। अ कॉपी ऑफ पावर ऑफ अटर्नी इफ प्रोस्पेक्टस इज साइन थ्रू ड्यूली ऑथराइज एजेंट ऑफ डायरेक्टर्स, अगर डायरेक्टर्स ने साइन नहीं किया, जैसा यहाँ पे बोला था ना दो अदर डायरेक्टर्स, अगर इन डायरेक्टर्स ने पावर ऑफ अटर्नी के थ्रू अपने एजेंट्स से साइन करवाया है तो वो पावर ऑफ अटर्नी की कॉपी भी मुझे प्रोस्पेक्टस में बतानी पड़ेगी, ठीक है। तो ये जो 5-6 points है ये भी एक बार आप अपनी बुक से देख लेना, ठीक है। अब इस चैप्टर में एक छोटा सा ही एक इंपॉर्टेंट टॉपिक जो बचा है वो ये सेक्शन 34-35, ये बोलता है कि अगर आपने प्रोस्पेक्टस में कुछ भी मिसस्टेटमेंट्स है, कि आपने कुछ भी गलत इन्फॉर्मेशन दी है, तो नॉर्मली जैसे ये सेक्शन इंडियन कंपनीज पे अप्लाई होता है, ये कंपनी ये सेक्शन की मिडरनेस अपना फॉरेन कंपनी से भी अप्लाई होगा, ठीक है। तो आप लोगों ने मेरे हिसाब से सेक्शन पढ़ा होगा, अदरवाइज जब अपन इन चीजों पर पहुंचेंगे
that time we will revise section 34, 35 and all. ठीक है, तो यहाँ पे अपना ये chapter complete होता है companies incorporated outside India. ठीक है, तो एक बार अपन इसको फटाक से जल्दी से revise करते हैं, copies को close कर लो. अपन को अपना main motive क्या है, अपन को provisions की in-depth knowledge होनी चाहिए. ठीक है, उसके बाद अपन को सेक्शंस याद होने चाहिए और अपन को फॉर्म्स याद होने चाहिए. ठीक है, और वो सब चीजें मेरे लेफ्ट साइड में क्लियर कट है. चलो एक बार देख लेते हैं. सेक्शन 2 सबसेक्शन 42 डेफिनेशन ऑफ फॉरेन कंपनी. सेक्शन 380 स्क्रैप. स्क्रैप में मैंने आपको सब बता दिया है ये स्क्रैप का पूरा फुल फॉर्म. फिर सेक्शन 386 प्लेस ऑफ बिजनेस इंक्लूड्स शेयर ट्रांसफर ऑफिस एंड शेयर रजिस्ट्रेशन ऑफिस. सेक्शन 379 डीम्ड टू बी इनकॉर्पोरेटेड इन इंडिया. तो ऐसे बहुत बार होगा, बहुत बार कुछ आंसर्स में ना आपको सेक्शन 242 प्लस सेक्शन 379 बहुत बार एक साथ लिखना पड़ेगा. और हो भी सकता है कि सेक्शन 380 भी आ जाए इसमें. ठीक है, नहीं देखो प्रोबेबिलिटी तो बहुत कुछ है. प्रोबेबिलिटी में हो सकता है कि कोई एक आध या दो सेक्शन हो सकता है, दसों के दसों सेक्शन आपको लिखने पड़ जाए एक ही आंसर में. बट ऐसा बहुत कम होता है. बट जो मोस्ट प्रोबेबल होता है ना वो ये चीज ज्यादा आता है एग्जाम में. तो 379 डीम टू बी इनकॉर्पोरेटेड इन इंडिया. 381 टेल्स अस अबाउट अकाउंट्स. 382 टू डिस्क्लोजर्स. 383 सर्विस ऑफ डॉक्यूमेंट्स. 384 चार्जेस. 387 contents of prospectus. 389 registration of prospectus. 390 idea. 392 penalties. आपको चार फॉर्म दिए थे मैंने. फॉर्म बहुत इजी है, फॉर्म तो याद करना यार. फॉर्म का नाम FC1, FC for foreign company. FC1 क्या के लिए होता है, रजिस्ट्रेशन के लिए. FC2 क्या के लिए होता है, ऑल्ट्रेशन के लिए. FC3 क्या के लिए होता है, लिस्ट ऑफ प्लेस ऑफ बिजनेस के लिए. और FC4 होता है एनुअल रिटर्न के लिए, एनुअल रिटर्न. ठीक है, ये अपने सेक्शंस विद फॉर्म्स हो गए. एक बार ये पूरे सेक्शंस फॉर्म को अच्छे से बैठो, अपनी बुक से पूरा एक बार अच्छे से रिवाइज कर मारो. ठीक है, उसके बाद इन इस चैप्टर पे बेस्ड जितने भी क्वेश्चंस आपके पास हैं ऑलरेडी, अपना RTP, MTP, पास पेपर, स्कैनर हर जगह से छाट लो. विद इन हाफ एन आवर, आधे घंटे से ज्यादा आपको नहीं लगना चाहिए. विद इन हाफ एन आवर यू हैव टू रिवाइज ऑल द क्वेश्चंस, हर जगह के सारे क्वेश्चंस आपको रिवाइज करने. ठीक है, उसके बाद अपन नेक्स्ट पार्ट में चलेंगे. ओके, ठीक है. सो आप लोग ये करो और प्लीज ये वीडियो सबके साथ अपने सारे फ्रेंड्स ग्रुप्स के साथ शेयर करो. और आपको कुछ भी डाउट है यू कैन कमेंट डाउन बिलो, आई वुड बी देयर. मैं या तो वहां पे सॉल्व कर दूंगा या वो मेरी जो भी नेक्स्ट वीडियो होगी उसमें सबसे पहले मैं आपके डाउट्स लूंगा. ठीक है, सो डू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब विद ऑल योर बडीज. ओके, ऑल द बेस्ट.